हेलो गाइस, ये मेरी NS 160 BS6 है। तो मुझे इसमें कुछ प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही है। अगर आपके पास में भी है तो आपको भी शायद फेस करनी पड़े बाद में, ठीक है। तो अभी इसे 1 साल भी नहीं हुआ है और नवंबर 2 तारीख 2021 को मैंने इसे ली थी, ठीक है। तो अब इसमें क्या था, मुझे अभी पीछे इसमें मिसिंग की प्रॉब्लम हो रही थी, तो मैंने अपने चैनल पे इसकी वीडियो डाल दी थी कि किस तरीके से मिसिंग कर रही थी, ठीक है। तो मैं इसे सर्विस सेंटर गया लेके, तो वो लोग कहे कि इसका जो फ्यूल पंप है वो ख़राब हो गया है, आपने इसे सूखी चला ली है। मैंने कहा सूखी चला ली, ऐसा तो हो नहीं सकता कि मैंने इसे सूखी चलाई है, क्योंकि अगर मैं सूखी चलाऊंगा तो जो इसके फ्यूल पंप की मोटर है वो ख़राब होगी। अब सी बात है, अगर मैं BS6 गाड़ी ले रहा हूँ तो मुझे पता होगा ना कि यार इसे सूखी नहीं चलानी। तो कह रहे नहीं आपने सूखी चला ली, ये वो मतलब वो मुझ पर ब्लेम कर रहे थे। तो फिर जब उन्होंने न्यू फ्यूल पंप इसमें डाला, क्योंकि मेरी गाड़ी तो वारंटी में थी, तो जब उन्होंने न्यू फ्यूल पंप इसमें डाला तब वो एक राइड लेके आए, तब भी इसमें मिसिंग की प्रॉब्लम आ रही थी, ठीक है। तो उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि ये क्या हो रहा है क्या नहीं। तो फिर उन्होंने जब ये पूरी टंकी वगैरह खोली तो यहाँ पे एक थ्रोटल बॉडी है, ठीक है, उसको निकाला और उसमें एक छोटा सा पार्ट था, उसको चेंज किया और उसके बाद में इसमें वो प्रॉब्लम आना बंद हो गई, ठीक है। और अगर आपके पास में भी NS है या 200 है, 160 है और 2022 का मॉडल है, तो ज़रूरी नहीं है कि आपका फ्यूल पंप ख़राब होगा। बहुत रेयर चांसेस होंगे, अगर आप फ्यूल उसमें डलवाते रहते हो या कम में नहीं चलाते हो तो बहुत रेयर चांस होंगे आपका फ्यूल पंप ख़राब होगा। वरना अगर मेन प्रॉब्लम होगी तो वो थ्रोटल बॉडी में होगी। और उसका भी मेन रीज़न ये था, उन्होंने कहा था कि आप पेट्रोल कौन सा डलवाते हो। मैंने कहा एक्स्ट्रा ही डलवा लेता हूँ, कभी कभार नॉर्मल डलवा लेता हूँ। तो कह रहे अच्छा, वो कह रहे इसमें मतलब बढ़िया पेट्रोल डलवाया करो, उसकी वजह से आपकी ये थ्रोटल बॉडी में दिक्कत आने लग गई थी। तो मैंने कहा अच्छा ठीक है, मैं आगे से ध्यान रखूँगा। फिर उनकी प्रॉब्लम यही नहीं ख़त्म होती, उसके बाद में इसके इंजन में से साउंड आने लग गया, ठीक है। इंजन में से साउंड कैसा वाला कि मैं अगर गाड़ी को फर्स्ट गियर या सेकंड गियर पे डाल के जब पूरा क्लच छोड़ रहा था तो इसके इंजन में से कट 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 इस तरीके का आवाज़ आने लग गई। तो मैंने उनसे कहा कि इसके इंजन में से आवाज़ आ रही है भाई। उन्होंने सब ने चला ली, उनमें से किसी को भी इसकी प्रॉब्लम समझ में नहीं आई कि यार इसमें प्रॉब्लम है क्या, ठीक है। तो वो लोग कहे कि आप इसे यूज़ करते रहो, चलाते रहो, वैसे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर साउंड ज़्यादा बढ़ता है या कुछ होता है तब आप हमारे पास ये ले आना गाड़ी। मैंने कहा ठीक है। फिर तो अभी चला रहा हूँ, है कहीं ना कहीं वो नॉइस है, जब मैं गाड़ी फर्स्ट या सेकंड गियर में डाल के खींचता हूँ तो इंजन में से आवाज़ आती है और वो मुझे समझ भी नहीं आ रहा है कि किस चीज़ की आवाज़ है, ठीक है। तो ये एक इंजन साउंड की प्रॉब्लम होगी। आज ही मैंने एक चीज़ नोट की कि जब जो मेरी गाड़ी की हाई बीम और लो बीम है ना, उसमें से इसकी लो बीम वर्क नहीं कर रही, ठीक है। तो इतनी जल्दी, मतलब 1 साल भी नहीं हुआ, इतनी जल्दी चीज़ें ख़राब होने लग गई। इसकी थ्रोटल बॉडी, इंजन में से साउंड आ रहा है, ठीक है। इसकी लो बीम इसकी मतलब जल नहीं रही है और हाई बीम जल रही है, ठीक है। तो क्योंकि वो 24 घंटे जलती है, हाँ ठीक है, समझ में आता है, वो चलती है 24 घंटे, फिर भी इतनी जल्दी ख़राब नहीं होनी चाहिए ना। तो फिर मैंने सोचा भी था कि इसमें एक स्विच लगवा लूँ, पर मेरी गाड़ी वारंटी में थी, इसलिए मैंने इसकी वायर वगैरह कुछ कट करवाई नहीं। मैंने कहा खामखा इसकी वारंटी ख़त्म हो जाएगी, इसलिए मैंने कुछ छड़वाया ही नहीं, ठीक है। तो वो तो अब जब जाऊंगा सर्विस सेंटर तो इसके इंजन का साउंड का भी दिखाऊंगा और इसका ये बल्ब चेंज करवाऊंगा, वो कर देंगे शायद, क्योंकि ये तो वारंटी में ही आता है। और फिर अभी क्या था, जब मैंने स्टार्टिंग में इसे ली थी तो मैंने 2 से 2,500 किलोमीटर इसे चलाई होगी, तो इसके डिस्क पैड भी बोल गए, ठीक है। हाँ, वो समझ में आता है कि मतलब ड्राइविंग आप किस तरीके की करते हो या कहाँ मतलब कौन सी जगह करते हो, कितनी ब्रेक आप यूज़ करते हो, उस पर भी वो करता है मैटर। लेकिन यार इतनी जल्दी इसके डिस्क पैड नहीं घिसने चाहिए थे, अगर वो बजाज के ओरिजिनल जेन्युइन थे तो, ठीक है। फिर मैंने इसके डिस्क पैड भी अभी पीछे मैंने इसके चेंज कराए। तो यार ये सब चीज़ें यार, मतलब बजाज को वैल्यू फॉर मनी देनी चाहिए। बंदा इतने पैसे खर्च करता है, इतनी मेहनत से गाड़ी लेता है, ठीक है। तो इतनी जल्दी 1 साल के अंदर उसे इतनी सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी, तो यार बंदे को गुस्सा आएगा, सही में आएगा, जैसे मुझे आता था, क्योंकि मुझे पता है मैंने कैसे हैंडल किया है। क्योंकि जब मैं कहीं राइड पे होता था, इतनी मिसिंग की प्रॉब्लम करता था, तो मैं गाड़ी स्टार्ट होने का नाम ही नहीं लेती थी, वो तो कभी कभार किस्मत से हो जाती थी, ठीक है। तो उसके बाद तो मैंने इसे साइड में ही खड़ा कर दिया। मैंने कहा यार अब सीधे इसे सर्विस सेंटर ही जाऊंगा लेके। अगर आपके पास में भी NS है और उसमें ये प्रॉब्लम्स नहीं आई हैं तो यार प्लीज़ इन सब चीज़ों का ध्यान रखो। अगर पेट्रोल वगैरह भी आप डलवाते हो तो कभी एक्स्ट्रा, कभी नॉर्मल, एक्स्ट्रा नॉर्मल, ऐसे डलवाते रहा करो, ठीक है। तो बस इतना ही शेयर करना था मुझे आपसे। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। अगर आगे कोई दिक्कत आती है गाड़ी में तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो मैं अपडेट रहूँगा और वीडियो देखने के लिए थैंक यू। ओके, बाय।